So good morning all of you. Today we are going to start chapter 16 of English grammar, the preposition. Now what is a preposition? Preposition is a word that shows the relationship of a noun or a pronoun with another word in a sentence. So preposition relates the noun or a pronoun with the other words in a sentence. Okay. Now read the following sentences. The pen is on the table. The pen is in the table drawer. The pen is above the table. The pen is under the table. The pen is near the table. The colored words in sentences tell us the relationship between the pen and the table. So such words are called prepositions. A preposition is generally followed by a noun or a pronoun. Okay. Now in these sentences, on, in, above, under, near, they are prepositions. Okay. And they show the relation between the pen and the table. Okay. So the preposition relates the noun and the pronoun with the other word in a sentence. Okay. And it is generally followed by a noun or a pronoun. A preposition is a word that shows the relationship of a noun or a pronoun with another word in a sentence. So preposition relates the noun or a pronoun with the other words in a sentence. The same word used as preposition or adverb. There are some words that can be used either as prepositions or as adverbs. A preposition is usually followed by a noun or a pronoun. So there are some words, okay, in grammar. There are some words that are used as prepositions also, and they can also be used as adverbs also. तो कुछ words ऐसे होते हैं जो prepositions और adverbs दोनों ही form में use किए जाते हैं. Okay, for example, he takes after his father. Okay, here after is preposition. She came before the appointed time. Here before is preposition. His father arrived soon after. Here after is an adverb. And I have met before. Here before is an adverb. So there are some words which are also used as preposition and also used as an adverb. Kuch words aise hote hain jo preposition or adverbs dono hi form mein use kiye jate hain. So how will you identify that particular word is used as a preposition and the particular word is used as an adverb? So the best way is preposition is followed by a noun or a pronoun. Okay, preposition is usually followed by a noun or a pronoun, and adverb is not followed by a noun or a pronoun. Okay, preposition is always followed by a noun or a pronoun, but adverb is not followed by a noun or a pronoun. Okay. प्रेपोजिशन जो होता है उसके आगे नाउन या प्रोनाउन या फिर कोई दूसरे ऑब्जेक्ट्स यूज होते हैं, लेकिन जो एडवर्ब होता है उसके आगे यूजुअली कोई नाउन प्रोनाउन या कोई ऑब्जेक्ट यूज नहीं होता. ओके, नाउ नेक्स्ट इज रिलेशंस एक्सप्रेस्ड बाय प्रेपोजिशन. सो फर्स्ट वी विल स्टडी अबाउट प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस. नाउ कौन से वर्ड्स प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस में यूज किए जाते हैं? विच वर्ड्स आर यूज्ड इन प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस? ओके, नाउ रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. Put it down on the table. Children ran across the road. We met her at the railway station. My uncle lives in the USA. Her aunt's house is by the lake. In these sentences, the words on, across, at, in, and by are prepositions. They tell us about the place where something happens. Okay? तो इन सेंटेंसेस में ऑन, अक्रॉस, एट, इन, ये सब जो है प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस है. ये हमें बताते हैं कि कौन सा इंसिडेंट कहाँ पर हुआ है. ओके, दैट दे टेल अस अबाउट द प्लेस वेयर समथिंग हैपेंस. ओके, सो ऑन, अक्रॉस, एट, इन एंड बाय आर द प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस एंड दे टेल अस व्हाट हैज हैपेंड समवेयर. ओके, नाउ नेक्स्ट इज योर यूज ऑफ इन, एट, ऑन. ओके, इन, एट और ऑन प्रेपोजिशन का यूज आप कहाँ करेंगे? इन इज यूज्ड व्हेन वी टॉक अबाउट सिटीज, कंट्रीज एंड कॉन्टिनेंट्स. जब हम सिटीज, कंट्रीज एंड कॉन्टिनेंट्स की बात करते हैं तो वहाँ पर हम प्रेपोजिशन इन का यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इन न्यू दिल्ली, इन कोलकाता, इन फ्रांस, इन यूरोप. ओके, सो व्हेन वी टॉक अबाउट सिटीज, कंट्रीज एंड कॉन्टिनेंट्स, सो वी यूज प्रेपोजिशन इन.
वी यूज एट बिफोर एड्रेसेस एंड नेम्स ऑफ स्ट्रीट्स बिल्डिंग्स एंड प्लेसेस. जब आपको कोई पर्टिकुलर एड्रेस, कोई स्ट्रीट, बिल्डिंग या प्लेस का नाम लिखना होता है तो वहाँ पर आप प्रपोजिशन एट का यूज़ करते हैं. ओके, वेन एवर यू नीड टू मैंशन एनी पर्टिकुलर एड्रेस, एनी पर्टिकुलर स्ट्रीट, बिल्डिंग और प्लेस, देन वी यूज़ प्रपोजिशन एट. अगर जब आपको कोई पर्टिकुलर एड्रेस, बिल्डिंग, प्लेस, स्ट्रीट का नाम लिखना हो वहाँ पर आप प्रपोजिशन एट का यूज़ करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल, एट 37/4 शाहिद नगर आगरा, एट संजय प्लेस, एट इंडिया गेट, एट नंबर 6 ताज स्ट्रीट. थर्ड इज, वी यूज एन इन द फॉलोइंग ऑन इन द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस. प्रपोजिशन ऑन का यूज हम कहाँ करते हैं? ऑन द डेस्क, ऑन द बस, ऑन हॉर्स बैक, ऑन अ वॉल, जैसे हम कहते हैं दीवार पे, टेबल पे, बस पे. ओके, बस पर. ओके, तो वहाँ पर हम प्रपोजिशन ऑन का यूज़ करते हैं. सो हियर वी हैव स्टडीड अबाउट द यूज ऑफ इन, एट एंड ऑन. ओके, नाउ नेक्स्ट इज योर टाइम, प्रपोजिशन ऑफ टाइम. ओके, नाउ रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. द लीव्स फॉल इन ऑटम, द रेन केम एट मिडनाइट, द कंस्ट्रक्शन विल बी कंप्लीट बाय संडे, इंडिपेंडेंस डे इज सेलिब्रेटेड ऑन 15th August, ही हैज़ बीन देयर सिंस 2 o'clock. Now in these sentences, the words in, at, by, on and since are prepositions and they tell us about the time when something happens. So these are preposition of time. Okay, in, at, on, since, by, all these are prepositions of time and they tell us the time when something happens. So ये हमें, ये जो preposition of time है ये हमें बताते हैं कि कब कौन सी चीज़ हुई है. It tell us about the time when something happens. Okay? So these are preposition of time. Now use of in, at, on. अब यहाँ पर भी preposition in, at, on आप कहाँ पर use करेंगे? Okay? We use in the following expression, where इन द नेम ऑफ द मंथ्स. जब आप मंथ्स के नेम लिखते हैं वहाँ पर आप प्रपोजिशन का यूज़ करेंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल, इन जनवरी और फेबररी, इन अ मंथ. ओके, देन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द डे, जैसे मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, ये सब दिन के डिफरेंट पार्ट्स होते हैं. ओके, सो फॉर राइटिंग द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द डे ऑल्सो यू विल यूज़ प्रपोजिशन इन, इन द मॉर्निंग, आफ्टरनून, एक्सेट्रा. देन फॉर राइटिंग द सीजन, सीजन्स के नेम लिखने के लिए भी आप प्रपोजिशन इन का यूज़ करेंगे, इन विंटर और समर, एक्सेट्रा. Then in a few seconds, in a few minutes, etc. Okay? Now we use at in the following expression. अब at का use यहाँ पर कहाँ करते हैं? Preposition of time में at का use कहाँ किया जाता है? At night. Night is also a part of the day. ठीक है, night भी जो है दिन का ही एक part है, लेकिन for morning, evening, afternoon, means morning, afternoon, evening, यहाँ पर आपने preposition in का use करना है. लेकिन जब आप night लिखेंगे तो वहाँ पर आपको प्रपोजिशन एट का यूज़ करना है. ओके, एट नाइट. देन एट फॉर पर्टिकुलर टाइम, जब आपको पर्टिकुलर टाइम लिखना हो वहाँ पे भी आप एट का यूज़ करेंगे, एट 2 o'clock. देन एट द मोमेंट, एट द वीकेंड, एट लंच टाइम. ओके, नाउ वी यूज़ ऑन इन द फॉलोइंग एक्सप्रेशन. अब प्रपोजिशन ऑन का यूज़ कहाँ करेंगे? ऑन फॉर मैंशनिंग द डेट एंड मंथ, लाइक ऑन सेप्टेम्बर 10th. ओके, ऑन वेनेसडे इवनिंग, ऑन हर मैरिज एनिवर्सरी, ऑन संडे और मंडे, एक्सेट्रा, ऑन वन ओकेजन. ओके, सो दीज आर, सो हियर इट इज प्रपोजिशन ऑफ प्लेस एंड दिस वन इज द यूज ऑफ प्रपोजिशन ऑफ टाइम. ओके, नेक्स्ट इज योर कॉज, रीजन एंड पर्पस. ओके, कॉज, रीजन एंड पर्पस. ओके, नाउ रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस. ही इज शिवरिंग विथ फीवर, शी टुक मेडिसिन फॉर कोल्ड, ही सफर्स फ्रॉम आस्थमा, द ओल्ड मैन डाइड ऑफ हंगर, दे लॉस्ट देयर बैग्स थ्रू नेग्लिजेंस. ओके, नाउ इन दीज सेंटेंसेस द वर्ड्स विथ, फॉर, फ्रॉम, ऑफ एंड थ्रू आर प्रपोजिशंस. दे टेल अस अबाउट द कॉज, दैट इज वाई समथिंग हैपन्स. ओके, नाउ इन सेंटेंसेस में जो वर्ड्स हैं विथ, फॉर, फ्रॉम, ऑफ एंड थ्रू, ये सभी प्रपोजिशंस हैं एंड दे टेल अस अबाउट कॉज. ओके, ये हमें
रीज़न, कॉज का मतलब रीज़न, दे टेल अस द रीज़न वाई समथिंग हैपन्स. ओके, सो दे दीज प्रपोजिशंस आर यूज फॉर द फॉर मैंशनिंग द कॉजेज. ओके, एंड दे टेल अस द रीज़न वाई समथिंग हैपन्स. ओके, देर आर मैनी अदर प्रपोजिशंस दैट आर यूज फॉर वेरियस अदर पर्पजेज. It only it is not compulsory that only this much prepositions you will use as it is given in your chapter. ये ज़रूरी नहीं है कि जितना आपके बुक में दिया गया है rules में सिर्फ उतना ही preposition use होता है. There are many more prepositions also which are used in sentences. बहुत सारे और भी prepositions होते हैं जो sentences में use किए जाते हैं. For example, there is a big tree in front of her house. The files were destroyed by fire. Indian soldiers fought with great courage. This is a famous quotation from William Shakespeare. In spite of all his wealth, he is not satisfied. She slept till 10 o'clock. She cut vegetables with a knife. He will return within 2 hours. We fly between New York and London twice daily. He distributed sweets among the children. Okay. Now there is a big tree in front means in front of means for showing the location we use preposition. The files were destroyed by fire. So preposition by is used for showing the agent of who the action has done. Preposition by ka use वहाँ किया जाता है जहाँ पर आपको agent mention करना हो, मतलब कौन सा काम किसके द्वारा किया गया. For example, if I say the tiger was killed by the hunter, तो यहाँ पर hunter agent है क्योंकि क्योंकि किसने किसके द्वारा वो टाइगर मारा गया, हंटर के द्वारा मारा गया. तो यहाँ पे हंटर जो है एजेंट है. सो बाय प्रपोजिशन इज यूज फॉर शोइंग द एजेंट ऑफ हु हैज़ डन द पर्टिकुलर वर्क और बाय हुम दैट पर्टिकुलर वर्क हैज़ बीन डन. ओके, नाउ थर्ड वन, इंडियन सोल्जर्स फॉट विद ग्रेट करेज. ओके, देन दिस इज अ फेमस कोटेशन फ्रॉम विलियम शेक्सपियर. किसने मीन्स विच वर्क हैज़ बीन डन बाई हुम. Okay, so for that also you will use preposition from. In spite of all his wealth, he is not satisfied. She slept till 10 o'clock. Okay, 10 बजे तक सो रही थी. Okay, then she cut vegetables with a knife. जब आप कोई instrument mention करते हैं तो जहाँ पर आपको instruments mention करना हो तो वहाँ पर आप preposition with का use करेंगे. He will return within 2 hours. मतलब अगर आपको पता हो कि कोई भी action, कोई भी काम जितना टाइम दिया गया है उसके पहले ही वो काम कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ पर आप प्रपोजिशन विद इन का यूज़ करेंगे. फॉर एग्जांपल, ही विल रिटर्न विद इन 2 आवर्स. वो 2 घंटे के अंदर वापस आ जाएगा, मतलब वो 2 घंटे के पहले ही वापस आ जाएगा. सो द एक्शन विच कुड बी कंप्लीटेड बिफोर द गिवन टाइम, इन दैट केस वी कैन यूज़ प्रपोजिशन विद इन. ओके, कोई भी एक्शन जो कि गिवन टाइम से पहले भी अगर वो कंप्लीट हो सकता है then in that case you can use preposition within. We fly between New York and London twice daily. Okay, when you are mentioning the two objects, okay, जब आप 2 objects को mention कर रहे हैं तो 2 objects के बीच आप preposition between का use करेंगे. okay, we fly between New York and London twice daily. He distributed sweets among the children. Preposition among का use आप तब करेंगे जब आपको 2 या 2 से ज़्यादा लोगों के बीच division या distribution करना हो. okay, when you need to divide or distribute any object or anything, okay, among more than 2 objects. okay, so in that case you will use preposition among. अगर दो से ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स हैं या फिर बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, उनके बीच आपको डिस्ट्रीब्यूशन और डिवीज़न शो करना है तो वहाँ पर आप प्रपोजिशन अमंग का यूज़ करेंगे. ओके, सो जस्ट गो थ्रू दीज एग्जांपल्स एंड रीड द चैप्टर.